మానిటర్ పెడితే అసలే అసలు వైట్ స్క్రీన్ వచ్చిందా దీంట్లో వచ్చింది మానిటర్ ఆన్ అయితే దానికి ఆటోమేటిక్ చేసుకోవాలి ఎఫ్ఎన్ F3 కొడితే వచ్చింది దీనికి వచ్చిందా డిస్ప్లే దేనికి రాదు బాగా ఎక్కిస్తుంది फोटो 052 मारो ना अभी क्या है वो तो ये प्रिंटर का बहुत गिरा के बहुत है यहाँ पूरे जम गए अब तो काम नहीं होता अभी आपको क्या करना होता ये टैक्सी स्टैंड है टैक्सी स्टैंड है बाइक में रखते हैं ना बाइक स्टैंड बस स्टैंड गया हाँ मालूम इसका नाम क्या था रिजवान हाँ रिजवान रिजवान है ना रिजवान को बोलो रमना बोले तुम पहचानते अभी से नहीं है लगभग 20 साल से हम लोग काम कर रहे हैं ना टी मैकेनिक का वो पहले से ही पहचान लेता उनके पास से लेके जाओ अगर स्क्रीन की जरूरत पड़ी तो मैं स्क्रीन दे दूँ कौन सा स्क्रीन ओके केबल उसका मेरे पास नहीं है केबल नहीं तो केबल का प्रॉब्लम मेरे ख्याल से नहीं रहता और है तो अंदर आईसीएस का कुछ तो भी प्रॉब्लम है तो आईसीएस एक बार लेके जाके बतलाओ बहुत गिरा के और मैं बोल के कर भी नहीं सकता वैसे स्क्रीन तो नहीं जाता है ना स्क्रीन भी नहीं जाता स्क्रीन तो नहीं जाता वो उसका रहता हो क्या बोलते हैं एक 5 लेग की एक ऐसी रहती उसमें 5 लेग की छोटी वाली उस एसएमडी का मेरे पास उसका फोटो है हाँ चेस्टनर ये सिस्टम कनेक्टिंग क्या केबल है आपके पास दीजिए क्या हाँ मेरे पास टीवी बहुत है ना हाँ अभी थोड़ा मेरा डाटा निकाल देना टीवी भी लगा ले सकते हाँ अभी टेम्पररी टीवी मतलब HDMI है HDMI का दूँ HDMI का चलेगा हाँ हाँ चलेगा तुम्हारे टीवी है HDMI है HDMI है HDMI का ले लो VGA नहीं है HDMI तो विजय का है कि हाँ HDMI मेरे पास है ना एक बार HDMI से कनेक्शन करके देखो HDMI का मेरे पास टीवी नहीं मॉनिटर नहीं मॉनिटर नहीं है ना आता PVC का केबल नहीं है भेजिए के स्टॉक विजयना का देख पट्टी दे एक मिनट उसको अभी एक बार कल तो चालू है ना आओ हाँ चलो मगर नहीं खोल तो मैं लैपटॉप खोल के नहीं कर रहा हूँ उसका फोटो एक बार दिखा सकते फोटो हो? भी दिखा दूँ थोड़ा दिखा तुम्हारा नंबर दे मैं इसमें व्हाट्सएप पर 80 80 9696 05 9696
0584 84 हाँ रमना बोल के लिखो। ठीक इसका कुछ 80 रुपीस हाँ? देना है कि नहीं तो मेरे पास है, हमारे पास है तो लगा लो। मैं खुद ही बेच दूंगा। हाँ तो फिर मेरा सेल्स एंड सर्विसेज है ना, आप लगा लो फिर उसके पास मैं विजय केबल है तो दे बोल नहीं है केबल के लिए नहीं मैं कल मिलूँ तो मैं व्हाट्सअप कर दूँ हाँ उसका आईसी का फोटो व्हाट्सअप कर व्हाट्सअप करो हाँ हीटिंग प्लेयर से एक बार मैं चेक कर लेता हूँ उसका। ठीक भैया तेरा नहीं मिलता विजयनगर सेकंड हैंड मिलता है इसमें एप्सन का नहीं ये नहीं मिलता। तूने सेकंड हैंड ले आओ कहाँ से खराब होगा हाँ। फायदा नहीं है नया किसी बोले खराब होता उसको किसको इसको प्रिंटर में तू करा मैं करा था और नया जो प्रिंटर लिया था उससे मजा नहीं आया मेरे को। कौन सा जी भैया नया जो प्रिंटर लिया ना मैं नया वो जो 380 का जो परसों खरीदा तो उससे तबीयत खुश नहीं हुई मेरी। कहीं कुछ भैया प्रिंट उतना क्लियरिटी अभी तक भी नहीं आया ना उसमें। एक एन इंक खत्म होगा उसमें क्लियर के दाग से ओहो इसको एक निकाला नहीं निकाला इन पर भैया तुम्हारा यहीं से कीजिए वो देखो फोन झाले तो हवे आहो हाँ ये लगे देखो एक बार नया लफड़ा है बहुत अच्छी आ रही है हाँ नहीं हाँ तो बोला चाकू नया ले लो जी भैया पुराने ना को जी वो तो सुने नहीं वैसे ही रहते हो प्रॉब्लम आई करी भेज देते कोई दुकान निकालने वाला कुछ निकाला तो क्या है कोई दुकान निकालने वाला अच्छे बेचा तो अच्छा है बोल के ले सकते हैं ये मेरे को थोड़ा सही चला तो बस काफी है, मेरे को टेंशन नहीं है उसका। मैं वो तो क्या उसको 7,000 में निकाली जब टीवी से नहीं लगते वो मिल जाते मेरे को। मैं वही सोचा था अगर वो है तो वो भी एक पैसे है हाथ में उठा ले तो एक बच्चा पूछा था 7,000 में 8,000 रुपये देंगे हो जाओ। हाँ हाँ कल लेकर आओ मेरा लैपटॉप नको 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 ठीक है लैपटॉप है नहीं है जो भैया नहीं खाली उसके एक पट्टी ऊपर आ गई बस उससे वो हुआ कुछ भी नहीं। एक खोले तो एक हो जाता हो मिला यहाँ से पट्टियाँ निकल गई इसकी। थोड़ी क्या है इसके डाल लेते हैं छोटा कटिंग का गया ना छोटा कटिंग में लाला मत कलर देखा काम तुझे
SSD है। रैम SSD है यहाँ है। फट के bisa pakai screen। पकड़ना कहीं थोड़े ऐसे यूपीएस कितने में था? यूपीएस 2200 या 2300 रुपये में कुछ है। नया वाला? हाँ नया। आधा हो रही है तो बोलो। अब दबड़ा सो रहा हूँ, दबड़ा सो रहा हूँ। देखिए मेरे गाड़ी अपनी ठीक है हटा दे गाड़ी
जाणार आहे ऑटो गल्ली में गया गाड्या आहे खाली लड्या पाहून गाड़ी जाने के लिए जगह पे ऊपर से बात कर रहे हैं। देख लेना फास्ट घुसाए गाड़ी उधर से आ रहा ना हाँ। उधर से फेरी देख लेना गाड़ी निकल दी मेरी जल्दी उसके चक्कर में पटाख चल जाना उधर से उसी चक्कर में कितने गाड़ियाँ तुम्हारी हटी मेरी हटी उन्हें हटा नई गाड़ी है खिचड़ी का थोड़ा दिया हुआ था साइड में लाइट लगी थी अब भी सीट कवर दला के लगे अब भी नया सीट कवर दला बचा के बचा कर रखते हैं अच्छा। वो मोटा रुबा से घुस गया हो पाँव दर्द करने नहीं करना ऐसा ध्यान चालू गुजरात नगर के जाती है इधर ऑटो वाले परीक्षा नाथ के बोल के खामोश बैठे तो जुनत भैया जाम यहाँ जा पीछे लेके जा गाड़ी हटाता नहीं क्या कर रहा मशीन तक नहीं है यहाँ चलो कम कर प्रिंटर ही चालू नहीं हो आप कनेक्शन वो लगाइए और केबल नहीं लगाए अब उनकी कार चला जब देख लेना कार में चला जब भी ऐसे नहीं निकलती वो तो थोड़ा घूम के जाना मगर घुसना नहीं करना इसको चलाने नहीं आता अपने पास 80% लोग 80 से 90% लोगों को गाड़ियाँ चलाने नहीं आता परफेक्ट यहाँ परफेक्ट तो चलाने नहीं आता वो परफेक्ट तो छोड़ ही दो आप तो 20-25 साल होना परफेक्ट होना है अजी यहाँ पे रहते वाले क्या है कार चला रहे ना कार चलाने का तरीका भी नहीं मालूम साइड के मिरर्स ओपन नहीं करते साइड के जब तुम मिरर्स ओपन करेंगे नहीं तो कार कैसा चलाते तुम नहीं चला सकते साइड में गाड़ियाँ आ रहे तो नहीं मालूम फिर साइड के मिरर ओपन रहता अब चार मैं जब हैदराबाद सऊदी में जब था ना मैं साइड के मिरर और पीछे का मिरर 3 मिरर चेक करता ना मैं नहीं ना केबल कहाँ कनेक्ट हुआ खुद भी कनेक्ट नहीं हुआ आवाज़ भी नहीं खाओ ये बीच में जो रहता था छोटा बैक साइड पे साइड के दो फर्स्ट तो सही कार चलाते थे आप वहाँ कार थी ना मेरे पास। आज कैसा था गिराक अल्हम्दुलिल्लाह दो दिन 40% कम होगा कम होगा नहीं 40% फर्स्ट टाइम पे बरसात एकदम फुल आई जैसा कि आज राशन कार्ड नए कल तक राशन कार्ड दूसरे दिए थे सुने आज आज राशन कार्ड का फॉर्म दूसरा था कल राशन कार्ड के भी फॉर्म आ गए हाँ कल तक दूसरा था आज दूसरा आया फॉर्म अरे राशन कार्ड के फॉर्म कब से आ रही है आज आ गया फॉर्म राशन कार्ड के लिए ये एप्लीकेशन फॉर्म्स आ गए ना नहीं मालूम मुझे तुम जो कलर के जो बनाए ना वो बराबर करते हाँ कलर के बराबर कलर के बराबर ना हम वो चल रहा है। हम वो जो ब्लैक एंड वाइट के हम लोग हमको दिए थे ना वो ले लेके दूसरा कलर के दिए हम अजी वो ओरिजिनल ये भी नहीं ले रहे ये जो कलर के जो दे रहे ना ये भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे अभी तो उन लोगों के कर रहे खाली और उन लोगों के जो दिए ना वो एक्सेप्ट कर रहे हम वही चीज़ कर रहे हैं हम आपको 3 फॉर्म वैसे से खाली ये को लाके वापस दे रहे मेरे को फार्मा सर मैं क्या करूं फार्मा ले ये भैया तुम ही दे मैं दिया तो मैं क्या करूं भाई कल की दुनिया अलग थी आज की दुनिया अलग है क्या बोला मैं प्रिंट मार
लाके फॉर्म वापस कर रहे। नहीं चलता कहते भैया ये फॉर्म वगैरह होगा ना, कल तक चला नहीं आज कितने हाँ कल तक फॉर्म दूसरा था, आज का फॉर्म दूसरा है। अब वो नहीं चलता होगा तो हम क्या करेंगे? गवर्नमेंट जब के बदल गई तो हम क्या कर लेंगे? नहीं दिया फॉर्म। हाँ मैम अरे सर फॉर्मेट रिकवरी हाँ हाँ हार्ड डिस्क पर है ना, लैपटॉप की, डेस्कटॉप की, सीसीटीवी कैमरे की। हाँ हाँ यूज कर सकते हैं, मगर वो सीपीयू है ना। हाँ यूज कर सकते मगर खराब नहीं रहना, वो अच्छे रहना। हाँ हाँ हार्ड डिस्क चेंज कर लिए तो फिर इसको फॉर्मेट मार के देखेंगे, अगर आगे यूज हो रही तो आप किसमें यूज करते? लैपटॉप है आपके पास? घर पे हार्ड डिस्क में आ रही, भैया वहाँ लगा दें जगह पे। तो फिर आप कल ले लेके आओ, मैं चेक कर लेता हूँ। ठीक।